अस्सलाम वालेकुम जी, कैसे हैं? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। बहुत दिनों के बाद आया हूँ आज यूट्यूब पे, क्योंकि रूटीन ऐसी होती है कि टाइम ही नहीं मिल पाता। आज खुद को टाइम देने के लिए निकला हूँ और थोड़ा सा सामान लिया मैंने, और इसी के साथ ये दरिया का व्यू, हेलीपैड की दीवार, यहीं बैठकर थोड़ा सा टाइम स्पेंड करेंगे और जो जो एक्टिविटीज़ करता हूँ वो दिखाता हूँ आपको सारी आज। सबसे पहले अपना सामान अनबॉक्स करते हैं, देखते हैं सामान में क्या क्या है। मैं आपको सारा सामान अनबॉक्स करके दिखाता हूँ। अच्छा जी, इसमें सबसे पहले हैं ये कैन्स, दूध है, और इसके अंदर हैं जी ये नूडल्स और कुकीज़ हैं, और उसके अलावा ये ऑयल है। और क्या है इसमें? ऑयल के अलावा ये कैन्स अगर निकालने हैं बाहर ऐसे वन बाय वन। अच्छा जी, वो बेकिंग ऑयल था, कुकिंग ऑयल था सॉरी। ये फ्राइंग के लिए जो ऑयल इस्तेमाल होता है ये वो है। मैं भी शायद प्रोग्राम बन जाता कुछ चीज़ फ्राई करने का, इसीलिए साथ ले आया। ये रहा दूध, बाकी पत्ती, चीनी और कुछ बर्तन है, सैलड है, ये थोड़ा सा चिकन है, इसको बनाएंगे यहाँ पे। बाकी छुरी छुरी और मसाले वगैरह हैं। साथ इधर सिलेंडर है, ये चीज़ें हैं पकाने के लिए। मैंगोज़ हैं, साथ मैंने थोड़े से स्नैक्स और रोटियाँ रख ली थी, और एक चपली कबाब भी रास्ते में से ले लिया। पहले बैठ के वो खाते हैं, बाकी फिर इंशाल्लाह इसको बनाना शुरू करते हैं। इन वादियों में टकरा चुके हैं हमसे मुसाफिर, यूं तो कहीं दिल ना लगाया हमने किसी से। रोटी के साथ चपली कबाब, ओहो हो, इट्स टू टेस्टी, इतना कि मैं आपको बता नहीं सकता, बहुत मज़े का। अच्छा जी, पेट पूजा हो चुकी है, थोड़ा बहुत खा पी लिया। अब बस दिल कर रहा है थोड़ी देर दरिया के किनारे जाकर बैठूं, लेकिन उससे पहले करना ये है कि ये जो सामान है इसकी सारी सेटिंग कर लेनी है। जैसे कि भी मैंने, हवा काफ़ी तेज़ है, वो एक और पार्टी भी पिकनिक कर रही है, तो उन्होंने अपना इस तरह से जुगाड़ कुछ किया हुआ है, लेकिन मेरे लिए कुछ जो है वो ये मुनासिब रहेगा। यानी मैंने इस दीवार का सहारा लिया, उधर से पत्थर का। अगर ज़्यादा तेज़ हुई हवा और चीज़ ना कोई पकड़ी हुई तो हम वो अम्ब्रेला खोल के उधर आगे लगा देंगे। और फ़िलहाल जो है वो, अब मैंने अपना सिलेंडर यहाँ पर सेट कर लिया, बाकी चीज़ें भी सेट करते हैं थोड़ी थोड़ी करके, आहिस्ता आहिस्ता, और सेटिंग के बाद फिर मैं आपसे मिलता हूँ। अच्छा जी, कुछ इस तरीके से भी मैंने अपने मैंगो रख दिए हैं दरिया कुनहार में ठंडे होने के लिए। और जुगाड़ कुछ ऐसा लगाया कि शॉपर की नोक बना के पत्थर एक बड़ा लेके उसके सिरे पे लगा के, और ये पड़े हैं जी ये मैंगो, और ये थोड़े ही टाइम में ठंडे हो जाएंगे। और बाकी बहुत खूबसूरत वेदर है, उफ, बहुत हसीन वेदर है। अभी जाते हैं, जितनी देर में मैंगो ठंडे होते हैं उतनी देर में हमें काम करते हैं, अपना खाना बना लेते हैं। ठीक, अपना सामान समूह समेट लिया मैंने सारा, और वो देखें जी सारा सामान मेरा वहाँ पे समेटा पड़ा हुआ है। और उसको अच्छी तरीके से समेटने के बाद मैं आ चुका हूँ दरिया के किनारे पे। और ये देखें जी, ये अपनी बोतलें, दूध और मैंगो ठंडे हो रहे हैं, ठीक है। और इधर मैं ले आया हूँ कटिंग का सामान, जिसमें प्याज और इधर उधर सामान है। ये पत्थर साफ़ कर लिए मैंने पानी से, अब बस यहाँ बैठते हैं और कटिंग करते हैं। हमने किसी से किस्से सुने हैं, यूं तो कई ऐसे। अच्छा जी, मसाला अपना कट चुका है और मैं मसाला काट कर अभी फ्री हो चुका हूँ। और ये रहा हमारा मसाला। और अब यहाँ पर बहुत से लोग ये पूछेंगे कि आप कटिंग बोर्ड पर भी काट सकते थे और प्लेट में भी रख के काट सकते थे, पत्थर पर ही क्यों? पत्थर तो गंदा होता है, ये है वो है। तो उनको बताता चलो कि पत्थर की पहचान होनी चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि आपने पत्थर किस तरह का लेना है और फिर उसको साफ़ कैसे करना है। अगर आपको पत्थर साफ़ करना नहीं आता फिर आप उसके ऊपर कटिंग मत करें, वो ख़तरनाक हो सकती है। लेकिन मुझे पता है कि पत्थर कैसे साफ़ करते हैं। मैंने पहले पत्थर साफ़ किया, साफ़ करने के बाद फिर उस पर मैंने कटिंग की है। उधर वो अपना बाकी सामान भी ठंडा हो रहा है। अब बस चलते हैं, चल के जाके करते हैं कुकिंग और आपको कुकिंग दिखाते हैं। अच्छा जी, मेरे फ़ोन के साथ थोड़ा सा स्टोरेज का इशू चल रहा था, तो अभी मैंने फ़ोन थोड़ा सा क्लियर किया है, और क्लियर करके अब जो है वो मैं अपने किचन में आके बैठ चुका हूँ और सारी चीज़ें मैंने अपने पास रख ली हैं। बस अब जल्दी से जो है वो कुकिंग स्टार्ट करते हैं। अच्छा जी, यहाँ पर ले लिया सबसे पहले हमने एक पैन, और अब डालेंगे उसके अंदर ऑयल। अच्छा जी, ऑयल हो चुका है गरम। अब हम इसके अंदर डालेंगे प्याज, डाल के प्याज ब्राउन कर लेंगे।
अच्छा जी, प्याज हो चुका है और अब इसके अंदर डालते हैं टमाटर। हरी मिर्चें भी थोड़ी सी साथ डाल देते हैं, बाकी बाद में डालेंगे। अच्छा जी, ये ऑलमोस्ट जो है वो खुल चुका है और अब मैं लाया था थोड़ा सा चिकन, तो अब इसके अंदर डालते हैं चिकन। अच्छा जी, अब मैं इसके अंदर ऐड कर देता हूँ मसाले, जैसे कि सबसे पहले गया नमक, और उसके बाद गई लाल मिर्च, और उसके बाद गई काली मिर्च, और उसके बाद डालेंगे थोड़ा सा एक ये है मिक्स मसाला, और उसके बाद एंड पर डालूँगा मैं एक सीक्रेट मसाला। और ये क्या, जो मसाले हो गए इसके अंदर पूरे, अब इसको मिक्स। अब इसकी थोड़ी सी बुनाई करते हैं, बुनाई करके इसके अंदर पानी डाल के आलू डालेंगे और फिर इसको यहाँ पर पकने देंगे। अच्छा जी, थोड़ी सी बुनाई के बाद अब इसमें डाल देते हैं हम आलू। आलू मैंने बहुत ज़्यादा छोटे इसलिए किए हैं क्योंकि यहाँ पर आलू गलता नहीं है, और फिर बाद में मसला बनता है। अच्छा जी, अब इसके अंदर डाल देंगे हम पानी। लें जी, अब इसके अंदर डल चुका है पानी और अब इसे छोड़ देते हैं थोड़ी देर पकने के लिए। यहाँ पर अभी पक रहा है खाना, और कुछ लोग सोच रहे होंगे कि ये पानी इतना ज़्यादा क्यों डाल दिया भाईजान, यहाँ पर चीज़ें नहीं गलती और चीज़ें गलानी बड़ी औखी हो जाती हैं, तो इसीलिए अब ये पानी डाला है। इसके नीचे आग तेज़ करते हैं, अपनी ये चीज़ें सारी थोड़ी सी समेटते हैं, और फिर जो मैंगो रखे हैं ठंडे होने के लिए वो मैंगो खाते हैं। अच्छा जी, खाना भाई पकता छोड़ के मैं आ चुका हूँ मैंगो खाने, और इस प्लेट को थोड़ा सा ऐसे साफ़ कर लें ऐसे। बाकी आप लोग देख रहे होंगे कि ये पानी गंदा है, लेकिन इसको मैं बाद में साबुन लगा कर और दूसरे पानी से वॉश कर लेता हूँ, फिर यूज़ करता हूँ। अच्छा जी, इसको यहाँ पे रखते हैं और अब निकालते हैं अपने मैंगो। मैंगो निकालने के लिए पहले हमें ये पत्थर निकालना है। इस पत्थर को रखेंगे यहाँ पे ऐसे, इसको खोलते हैं। अच्छा, सब चीज़ें ये बॉटल्ड हैं, इसीलिए डोंट वरी, गंदा कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन मैंगो ठंडे ठीक ठाक हो गए। आहा, फुल ठंडा मैंगो, क्या कहने, खूबसूरत। ये एक, और ये दूसरा। अब जल्दी से इनको दूसरे पानी से वॉश कर लेते हैं, प्लेट को भी और इसको भी, और फिर मैंगो खाते हैं। बाकी चीज़ें भी ऑलमोस्ट ठंडी ही हैं, अब इनको दोबारा ठंडा करने की ज़रूरत नहीं है, तो इनको मैं ओपन करके रखाता हूँ। मैंगो कट चुका है, ये देखें जी। अब बस अभी मैंगो खाते हैं, एक ही काटा है क्योंकि अभी इतनी ही भूख लग रही है, और टाइम हुआ है अभी 4 बजे का। कोशिश ये करेंगे कि 5 सवा 5 बजे तक हम 5:30 बजे तक अपना खाना शाना खा के चाय बना लें, और 6:45 बजे तक चाय पी के इंशाल्लाह, तो मगरिब हो रही है ऑलमोस्ट यहाँ पर 7:15 बजे, 7:20 पर, तो फिर हम यहाँ से कुछ 6:30 बजे अपना पैकअप करके
वापस चल जाएंगे। अब थोड़ी देर आराम करते हैं और साथ मैंगो खाते हैं। तुम मिले हो, ऐसे तुम मिले हो, जैसे मिल रही हो इत्र से हवा। काफिराना सा है इश्क है या क्या है। मेरे आम खाते खाते अल्लाह मियाँ के मेहमान भी आ गए, तो एक आम मैंने खाया, एक आम अभी ये खा रहा है या खा रही है, वट। तो आम खा लिया गया मेरे ख्याल से। खा लिया जी, खा लिया। ये भी खाना है, हेलो। अच्छा जी, हमारा सालन भी ऑलमोस्ट पक के रेडी हो चुका है, थोड़ी सी कसर है। फिर उसके बाद इसमें क्रीम श्रीम डाल के इसकी बुनाई करेंगे। और एक छोटी सी मेरी गुजारिश है, और वो गुजारिश ये है कि ये देखें, ये कचरे का ढेर देखें आप लोग। और उसके बाद अगर मैं आगे चलूँ, ये देखें, लोग सियाहती मकामात पर आते हैं पर इन चीज़ों का ख्याल क्यों नहीं रखते। इसी वजह से ही हमारी कुदरत जो है धीरे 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 अपना असर खोती जा रही है। हसीन मनाजिर जो हैं वो आहिस्ता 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 अपनी खूबसूरती और हुस्न को अपने आप से दूर करते जा रहे हैं, और उन्हें कोई और दूर नहीं कर रहा, उन्हें हम दूर कर रहे हैं। ये देखें, इतनी खूबसूरत जगह को कचरे का घर बना देते हैं लोग जब यहाँ पर रुकते हैं। खैर, मेरे से पहले जो फैमिली गई थी वो अपना सिलेंडर यहाँ पर भूल चुके हैं और अभी तक वापस तो नहीं आए, और मैं उनका वेट करूँगा जब तक मैं यहाँ पर हूँ, ताकि वो आ जाएं तो उनको उनका सिलेंडर बाहिफाजत जो है वो मैं दे दूँ। और अब यहाँ से चलते हैं और देखते हैं इसमें कितना को टाइम है, और उतनी देर कुछ स्नैक्स वगैरह खाते हैं। मेरा दिल कर रहा है कि थोड़े से आलू पड़े, आलू की चिप्स काट लेता हूँ, ये खा के थोड़ी देर बाद चाय के साथ चिप्स हो जाएगी तो मज़ा आ जाएगा। अच्छा, जितनी देर में मैंने ये आलू काट दिए हैं चिप्स के, तो सालन भी माशाल्लाह अपनी भुनाई पर आ गया है। तो बस अब इसको भूनते हैं, इसके अंदर क्रीम श्रीम डालते हैं और फिर इसको बैठ के एंजॉय करते उतनी देर तक। अब इनको आलूओं को ढक देते हैं और खाना खाते हैं। सालन ऑलमोस्ट बन चुका है और ये क्रीम है मेरे पास, तो थोड़ी सी इसमें हम क्रीम डालते हैं और इतनी काफ़ी है। बस अब इसको डालते हैं और इसको मिक्स करके उसके बाद खाना शुरू करते हैं जी। ये अपनी हांडी हो चुकी है रेडी, और बहुत ज़्यादा क्रीमी, बहुत ज़्यादा मज़े की लग रही है। जस्ट चेक आउट द टेक्सचर, वाओ, साउंड्स अमेजिंग। बस अब इसको खा के आपको रिव्यू देते हैं एंड फिर हम चाय की तरफ चलेंगे। हाँ जी, खाना लग चुका है। लुक एट द डिश, वाओ। साथ सैलड है, स्प्राइट है और रोटी लेकर मैं बैठ चुका हूँ। क्रीम वगैरह भी है अगर दिल करे तो। बाकी ये देखें, सारा सामान पड़ा है, सामने रिवर व्यू है, मैं यहाँ पे बैठने लगा हूँ, बैठ कर खाते हैं खाना। अच्छा जी, अब लेते हैं फर्स्ट बाइट। और अपने हाथ की बनाई हुई चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, और फिर जब इतनी मेहनत की हो ऐसी जगह पर तो उसका जायका, उसका टेस्ट वैसे ही दुबाला हो जाता है। Honestly, that's too much. Honestly. और अभी जो बचा है मैं नारायण में ले जाकर लोगों से उनसे रिव्यूज़ भी दूंगा, जाके अपने शेफ़ से। बहुत मज़े का है बाकी, अमेजिंग। जैसे खाना मैंने अभी खा लिया था, खाना खाने के बाद खाते ही दौरान ना दो बच्चे गुजरे, एक ने आवाज़ लगाई कावा गर्म, दूसरे ने आवाज़ लगाई अंडे। तो देख के मुझसे रहा नहीं गया, जो सालन सुलन थोड़ा सा बचा था वो रोटियाँ और साथ बोतल शोतल मैंने उनको दी है, वो बैठ कर खा रहे हैं। मैं उनकी वीडियो नहीं बनाना चाह रहा और अच्छी बात भी नहीं होती, लेकिन बता आपको ये रहा हूँ कि जब भी टूरिस्ट जो है वो एरिया पर निकले तो थोड़ा सा इनका भी ख्याल किया करें। अच्छा जी, उनकी परमिशन के साथ मैं उनकी वीडियो बना रहा हूँ। और क्या नाम है आपका? अमीन। और आपका? सलमान। सलमान। अच्छा, तो मुझे ये बताओ, यहाँ पे कितने अरसे से काम कर रहे हो? दूसरा साल है। दूसरा साल है। आप कावा बेचते हो और आप अंडे बेचते हो, ऐसा ही है? इस बात पर मैं आपको अप्रिशिएट करता हूँ कि मैंने नारायण में बहुत से लोगों को, बच्चों को मांगते देखा है। आप मांगते नहीं और इसके हलाल कमाते हो, ठीक है? और ऐसे मेहनत करते रहो, लगन से काम करते रहो, मेरे जैसे आपको बहुत मिलेंगे,
जो कहीं ना कहीं आपकी हेल्प करेंगे। लेकिन हमेशा ये बात याद रखना, हेल्प तभी करेंगे लोग आपकी जब आपकी नीयत साफ़ होगी, आप रिज़्क़ हलाल कमाओगे। ठीक है, चलो शाबाश, खाना खाओ, मैं ज़्यादा तंग नहीं करता आपको। तो जी खाना शाना खा लिया है, बर्तन शर्तन धो लिए हैं, तो अब इन दोनों के साथ मेरा इरादा बन गया है कि हम इस जगह की करेंगे सफाई, क्योंकि मुझसे रहा नहीं जा रहा। ये हाल देखें आप इस जगह का, लोग क्या करके जाते हैं। तो अभी हम जो है वो मिलकर तीनों भाई इस जगह की सफाई करने लगे हैं। तो सफाई करके फिर आपको जगह दिखाते हैं। जिस कदर हमसे सफाई हो सकी है हमने इसको साफ़ करने की कोशिश की है, और अदना सी कोशिश की है। ये देखें आप कचरे का ढेर जो हमने सारा उठाया है, जिस हद तक हम उठा सकते थे, और अल्लाह ने हिम्मत ताकत दी है। बाकी ये अपना भी थोड़ा सा है यहाँ पर उठाने वाला, हम इसको बस उठा के यहाँ से भी क्लीन करेंगे। चिप्स डाली भी है, चिप्स फ्राई हो रही है, और हम तीनों भाइयों ने मिलकर अच्छा खासा काम किया। अब थक भी काफ़ी ज़्यादा गए हैं, बस अब चिप्स खाते हैं, चिप्स खा के चाय पीते हैं। इससे कबल के बारिश हो जाए तो यहाँ से कल्टी होते हैं। क्यों भाई, बनता है ना आप जाना। अच्छा जी, ये देखें जी, बारिश लग चुकी है और ऑलमोस्ट फंसने वाला काम ही हो गया, क्योंकि ये भी चिप्स फ्राई कर ली है। बैठे हुए हैं हम छाता लेके, घी में थोड़ा थोड़ा पानी गिर रहा है, उसकी आवाज़ आ रही है। छाता थोड़ा सा ऊपर करके दिखाऊं तो क्या खूबसूरत वेदर है इस टाइम, अमेजिंग। बस अब ये खाते हैं, बारिश उस तरह से नहीं है तो चाय शाय बनाते हैं, चाय पी के बस फिर निकलते हैं। क्या खूबसूरत, क्या प्लेजेंट वेदर हुआ है इस टाइम पे, उफ अमेजिंग, बहुत खूबसूरत वेदर हुआ है। तो दरिया चल रहा है, और ये देखें जी इधर हम अपना सामान पैक करके बैठा हुआ हूँ, सिर्फ चाय बन रही है, और चाय पी कर फिर इंशाल्लाह यहाँ से निकलते हैं वापसी की तरफ। अच्छा जी, ये देखें ये चाय बन चुकी है, और इसी में हमने चाय बनाई है, और चाय बहुत मज़े की लग रही है। और वेदर चेक करें जी, उफ आउटस्टैंडिंग अमेजिंग। ये छाता पकड़ के बैठे हैं, बारिश हो रही थी, फिर मैंने इन्हें भी रोक लिया कि आप भी चाय पी के जाओ, ऐसे ही नहीं जाना। बस अब ये देखो चाय उबाले खा रही है, बहुत मज़े की चाय बनी। बस अब कपों में डालते हैं और फिर मिलते हैं आपसे। ऐसे तुम मिले हो, ऐसे तुम मिले हो, जैसे मिल रही हो इत्र से हवा। क्या कहने कर लेंगे बहारों को साथ लेता जा। क्या कहने, वाह क्या कहने। अरे वाह क्या कहने। तोड़ा है किसी ने, उम्मीद तोड़ा है किसी ने, उम्मीद तोड़ा है किसी ने, उम्मीद तोड़ा है किसी ने, सहारा दे छोड़ा है किसी ने, सहारा। अच्छा जी, तो मैं पहुंच चुका हूं वापस, और अभी पहुंचा हूं 3-4 मिनट हुए हैं। आकर एक बैग ये रखा है, और ये रहा एक वो पड़ा है, और हम सब रेस्ट करते हैं। तक बहुत ज़्यादा गया, और मेरे मेहमान भी आ रहे हैं, तो 8:30-9 बजे के करीब आपको उनसे भी मिलवाऊंगा। आज ये फुल डे ब्लॉग जाएगा, और रात में से एडिट करके इंशाल्लाह कल मैं पब्लिश करूंगा इसको। और बस मेहमान जैसे आते हैं उनके साथ थोड़ा टाइम स्पेंड करता हूँ, और आपको भी मिलवाता हूँ, सॉरी, कि कौन आ रहा है मेरा मेहमान। होप यू विल एंजॉय इट। तो मिलते हैं थोड़ी देर बाद।